क्या आपकी बकरियां अक्सर सुस्त और कमजोर दिखती है? तो एक उपाय को अपनाइए। भिगोई हुई मक्का बकरियों को तुरंत एनर्जी देती है और उनके दिन भर एक्टिव रहने में मदद करती है और ये आसानी से पचती है। इससे उनकी भूख भी बढ़ती है और पेट भारी नहीं रहता है और दूध देने वाली बकरियों में दूध की मात्रा और गुणवत्ता दोनों को बढ़ाता है। साथ ही इसमें मौजूद नेचुरल फैट्स और पोषक तत्व बकरियों की बालों और त्वचा को हेल्दी और चमकदार बनाता है। तो अब से अपनी बकरियों की डाइट में भिगोई हुई मक्का को जरूर शामिल करें और अपनी बकरियों को एक्टिव, हेल्दी और खुश रखें। और हाँ, हमें फॉलो करना ना भूलें।